मुश्किल है भाई देखो चलना। गाइस, ये गाड़ी जाती हुई, ये गाड़ी देखो कैसे काट रहे हैं। ऐसे रास्तों से सावधान रहें। ऐसे रास्तों पे भी मिलती है अंडा गैंग, जो कि अंडे फोड़ेगी पहले और फिर आपकी गाड़ी को पकड़ लेंगे, फिर साथ में बैठ के बीड़ी पियेंगे, फिर गाड़ी को ऐसे रास्ते में ठुकवा देंगे आपसे और फिर आपको लूट लेंगे। तो सावधान रहिए, सतर्क रहिए और वीडियो को लाइक करते रहिए।